तो दोस्तों आज का वर्ड है स्नीज। स्नीज इसका अर्थ होता है छींकना। इंग्लिश मीनिंग है टू मेक एयर कम आउट ऑफ योर नोज सडनली एंड नॉइजीली इन ए वे दैट यू कैन नॉट कंट्रोल। सेंटेंस में कैसे प्रयोग कर सकते एक उदाहरण में समझते हैं। द डस्ट वॉज मेकिंग हिम स्नीज, यानी धूल से उसकी छींक आ रही थी। इसी के साथ मिलते एक नए वीडियो में। ऐसे ही चैनल के साथ जुड़े रहिए, हर दिन नए नए वर्ड सीखते रहिए। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।